श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों। आप सभी लोगों को भी अगर रात के समय छत पर छम छम की आवाज आती है या आपका मेन गेट कोई खटखटाता है, आपको ऐसा लगता है कि आपका मेन गेट कोई खटखटा रहा है या आपका नाम लेकर कोई आपको बुला रहा है वो भी रात के समय में, या आपको पायल के छन छन की यहाँ पर आवाज सुनाई आ रही है, तो आपको ये वीडियो जरूर देखना है। इस वीडियो में हम आपको ऐसी बातें बताएंगे जिन बातों को सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे और आपको भी लगेगा कि अरे हाँ, ये सब चीजें तो हमारे साथ भी हो चुकी हैं और हमने इतनी बड़ी गलती कर दी। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखें, भले आपके साथ ये हुआ है चाहे ना हुआ है, क्या पता आगे आपको ऐसा कुछ देखने के लिए मिले तो आप उसी समय सावधान हो जाएंगे। देखिए, सबसे पहली चीज आपने कई बार देखा होगा कि रात्रि के समय क्या होता है कि हमारा जो मेन गेट होता है वहां पर क्या होता है कि कोई हमें गेट को खटखटाने वाली जो आवाजें होती हैं वो आती हैं, ठीक है। और रात्रि के समय में ये आवाजें लगभग 11 बजे के बाद से लेकर 3-4 बजे के बीच में जो रात्रि का समय होता है, इस समय के बीच में आप लोगों को आपके घर पर देखने के लिए मिलती होंगी, है ना। और किसी किसी को देखने को मिलती है तो किसी किसी को देखने को नहीं मिलती है। तो हम आपको यहाँ पर एक बात बता दें कि रात्रि को 11:30 बजे के बाद में अगर आपको भी आपके घर पर ऐसा लगता है, ये आवाज सिर्फ मेन गेट पर आती है, ये आवाज आपकी खिड़की दरवाजों पर नहीं आती है। जैसे कि आपके घर का एक मेन गेट होता है और एक मेन गेट के बाद में आपके घर के अंदर के कमरों के भी गेट होते हैं, पर ये जो आवाज है, ये जो रात्रि के समय 11:30 बजे के बाद जो आवाज आती है, भाई ये आवाज आपके घर के कमरों के दरवाजे पर नहीं आती है, ये आती है सिर्फ आपके घर के मेन गेट पर। तो आखिर ऐसा क्यों होता है और क्या जब ये आवाज आए तो क्या हमको जाकर देखना चाहिए? तो इसका सीधा सा हम आपको यहाँ पर जवाब देते हैं, ठीक है। तो देखो, आप सभी लोगों ने शायद ये बात सुनी भी होगी कि रात्रि के समय जो होती हैं वो नकारात्मक चीजें बहुत ज्यादा मतलब बाहर घूमती रहती हैं, है ना। और कहीं ना कहीं वही नकारात्मक चीजों की वजह से आप लोगों को ऐसा लगता है, भले वो आवाज आ रही हो चाहे ना आ रही हो, वैसे तो आती है पर ना भी आ रही हो, पर आपके मन में एक ऐसी आवाज छन छन की आने लगती है कि हाँ, हमारे मतलब मेन गेट को कोई बजा रहा है ना। वो आपको ऐसा लगने लगता है, भले आपके घर के किसी और सदस्य को ना लगे पर वो आपको लग रहा है क्योंकि आप घर के बड़े हैं या घर के बड़े सदस्य हैं, ठीक है। या आपके घर के किसी भी सदस्य को ऐसा लग सकता है, इसमें कोई बड़ी बात यहाँ पर नहीं है। तो कभी भी अगर आपको रात्रि के समय में आपके घर का जो मेन गेट है, ये बात सिर्फ मेन गेट के लिए लागू होती है क्योंकि नकारात्मक चीजें आपके घर के मेन गेट पर ही आती हैं और किसी जगह पर नहीं आती हैं, ना खिड़की ना आपके घर के अंदर वाले दरवाजों पर, है ना। तो अगर आपको कभी भी ऐसा लगे किसी भी दिन रात्रि के समय में कि आपके घर का भी मेन गेट रात्रि को 11:30 बजे के बाद ऐसा लग रहा है कि बज रहा है, कोई बजा रहा है ना, तो आपको सबसे पहली चीज तो बाहर निकलकर अपने घर का दरवाजा नहीं खोलना है, भूल कर भी दरवाजा नहीं खोलना है। हाँ, हालांकि अगर आपको ऐसा लगता है, हो सकता है भाई कोई जरूरतमंद हो या किसी को सच में किसी चीज की जरूरत हो तो वो आपका गेट बजा रहा हो, तो आप ऐसा कर सकते हो कि अगर आपको रात्रि में ऐसा लगे कि भाई रात्रि में हमारे घर का दरवाजा कोई बजा रहा है, मेन गेट कोई बजा रहा है, तो आप उठकर सिर्फ देख लो। अगर आपको मेन गेट पर कोई दिख रहा है तो ठीक है, आप जाकर उसकी मदद करो, और अगर कोई नहीं दिख रहा है तो भाई आपको बिल्कुल उस मेन गेट तक जाना ही नहीं है। आप जहां पर भी रहते हैं, अगर फर्स्ट फ्लोर पर भी रहते हैं, सेकंड फ्लोर पर भी रहते हैं, तो आप अपनी खिड़की से देख लो कि आपके दरवाजे पर कोई खड़ा है या नहीं खड़ा है। नहीं खड़ा है तो चुपचाप अपना अंदर आना है और सो जाना है। आपको ये देखने के लिए ऐसा नहीं कि भाई कोई गेट बजा रहा था, गेट के बजने की हमें आवाज आ रही थी तो आप नीचे तक जाओगे या नीचे तक जाकर आप गेट खोलकर देखोगे। उस समय गेट हमें भूलकर भी नहीं खोलना चाहिए, भले आप गलती से नीचे भी पहुंच गए पर आपको गेट भूलकर भी नहीं खोलना चाहिए, ठीक है। तो इस बात का आपको आज सही ध्यान रखना है कि रात्रि के समय जब भी आपको ऐसा लगे कि आपके घर का दरवाजा जो मेन गेट है जहां से आप लोग अंदर बाहर जाते हो, वो अगर आपको बजने की आवाज आ रही है, आपको ऐसा लग रहा है कोई बजा रहा है और हमको बुला रहा है, तो उस जगह पर आप लोगों को जो है रात्रि के समय अपने घर के मेन गेट पर नहीं जाना है और ना तो खोलना है। अगर सच में किसी को आवश्यकता भी पड़ेगी तो आपके घर के मेन गेट पर खड़ा हुआ दिख जाएगा, उस समय पर आप उसकी मदद कर सकते हैं या वो आपको फोन कर देगा। पर अगर आपको मन ही मन ऐसा लग रहा है कि घर का गेट कोई बजा रहा है या आपके घर के किसी और सदस्य को लग रहा है, तो भूल से भी रात्रि के समय में आपको गेट नहीं खोलना चाहिए। आप ऊपर से ही देख लो, नीचे से ही देख लो, दूर से ही देख लो कि घर के गेट पर कोई है नहीं है, तो चुपचाप अंदर आकर सो जाओ। आपको कोई गेट खोलने की यहाँ पर जरूरत नहीं है क्योंकि रात्रि के समय नकारात्मक जो शक्तियां होती हैं उनकी वजह से आप लोगों के घर का जो मेन गेट है वो बजता है, ये सिर्फ आपको सुनाई देता है। आपको ऐसा लगता है कि आपके घर का मेन गेट बज रहा है, आपके घर के किसी और सदस्य को जो है यहाँ पर वो बुलाता है। वो यही चाहती है कि भाई आप अपने घर के मेन गेट पर तक आए और वो फिर आपके घर के अंदर प्रवेश कर जाए, ठीक है।
क्योंकि दोस्तों जब नकारात्मक चीज़ें घर के अंदर प्रवेश करती हैं, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमारे घर में होना शुरू हो जाती हैं। आपने देखा भी होगा कई बार हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमें कारण ही नहीं पता होता है कि भई ये हमारे साथ हो क्यों रही है ना? तो भई आप इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। रात्रि के समय जब भी आपको ऐसा लगे गेट बज रहा है, हमारे घर का मेन गेट बज रहा है, तो आपको गेट नहीं खोलना है, दरवाज़ा नहीं खोलना है। दूर से ही देख लेना, अगर आपका मन भी कर रहा है देखने का, तो दूर से ही देख लेना है, कोई नहीं होगा, चुपचाप आकर आपको सो जाना है, ठीक है? तो इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं नकारात्मक चीज़ों की वजह से यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती हैं। तो पहली चीज़ हो गई, आपको अगर रात में अपने घर का मेन गेट बजता हुआ दिखे, तो आपको उसे खोलना नहीं है और ना तो अपने मेन गेट पर जाना है। हाँ, एक बात अलग होती है कि आपके घर पर रात्रि में कोई आ रहा है, किसी की ट्रेन लेट है, तो उस जगह पर आप गेट खोल सकते हो। उस जगह पर ऐसी कोई यहाँ पर चीज़ लागू नहीं होती है, ठीक है? बस अगर आपको ऐसा कभी-कभार लगे, तो उस जगह पर बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब दूसरी चीज़ दोस्तों ये आती है कि रात्रि के समय मतलब आपको ऐसा लगे कि आपकी छत पर कोई छम-छम कर रहा है, आप जैसे मतलब सो रहे हो रात्रि में ना। अब ये जो बातें हैं, ये 11:30 या 12 बजे के बाद ही आप लोगों को देखने के लिए मिलती हैं, या ऐसे देखने के लिए नहीं मिलती हैं, ठीक है? अब देखो, अगर आपको कभी भी रात्रि में ऐसा लगता है कि भाई आपकी जो छत है, आप सो रहे हो और आपकी छत पर कोई उचक रहा है, कोई छम-छम कर रहा है, ठीक है? और या तो आपकी छत पर जो है पायल सी बज रही है ना? या कोई मतलब चलने की आपको आवाज़ आ रही है, तो उस जगह पर भी आप लोगों को जो है रात्रि में छत पर नहीं जाना चाहिए। हाँ, एक बात दूसरी है कि अगर आपके घर की छत पर आपको पता है कि कोई है, तो फिर सीधी-सी बात है, आवाज़ आएगी ही आएगी। और अगर आपको पता है कि सब लोग नीचे आ चुके हैं, छत पर कोई नहीं है और रात भी हो चुकी है और आप सो रहे हो और सोते समय आपको छत पर छम-छम की आवाज़ आ रही है, या चलने की आवाज़ आ रही है किसी के, या उचकने की आवाज़ आ रही है, तो आपको बिल्कुल भी अपनी छत पर देखने के लिए नहीं जाना है। वैसे भी छत पर आपकी कोई कीमती चीज़ आप लोग ज़्यादातर रखते नहीं हो, है ना? तो भले किसी भी दिन आप लोगों को जो है आपके घर की छत पर ऐसी आवाज़ें आएँ, तो आपको देखने नहीं जाना है। आपको बस यही भगवान का नाम लेकर सो जाना है, ठीक है? क्योंकि ये चीज़ें भी कहीं न कहीं नकारात्मक चीज़ें, मतलब नकारात्मक जो चीज़ें होती हैं, उनकी वजह से ही होना यहाँ पर शुरू होती हैं। और अगर आप लोग गलती से भी ऐसी चीज़ किसी दिन आपके घर के आपकी छत पर होती हैं, आपको छम-छम की आवाज़ आती है पर छत पर कोई नहीं मिलता आप लोगों को, तो भाई उसका यही एक कारण होता है कि वो जो नकारात्मक चीज़ें होती हैं, वो आपके घर में प्रवेश करना चाहती हैं, और जब वो नकारात्मक चीज़ आपके घर में प्रवेश कर जाती है, तो फिर दुख और परेशानियाँ अपने आप आना यहाँ पर शुरू हो जाती हैं। तो भाई दूसरी चीज़, इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि कभी भी अगर आपके घर की छत पर आपको छम-छम या किसी के उचकने की या किसी के चलने की आवाज़ आए, तो भाई आप लोगों को बिल्कुल भी अपनी छत पर देखने के लिए नहीं जाना है। आपको बस ऐसे ही समझकर भगवान का नाम लेकर सो जाना है, ठीक है? इतना सा आप लोगों को यहाँ पर ये काम करना है। ये चीज़ें बहुत सारे लोगों के साथ में होती होंगी, और ज़्यादातर किन लोगों के साथ में होती होंगी, वो भी हम आपको अभी वीडियो में आगे बताएँगे। तो ये 2 चीज़ हो गई। अब तीसरी चीज़ आती है दोस्तों कि आपको ऐसा लग रहा है, आप सो रहे हो और आपको ऐसा लग रहा है कि किसी के पायल की छन-छन आवाज़ आ रही है। कोई चल रहा है और पायल की आवाज़ आ रही है। अब ये आवाज़ छत से नहीं आ रही है, ये आवाज़ कहीं से नहीं आ रही है। आपके कानों में बस बज रही है कि हाँ, कोई मतलब पैरों से चल रहा है और उसके पायलों की जो छन-छन है, वो आपको सुनाई दे रही है। तो कभी भी अगर आपको ऐसा लगे, तो उठकर नहीं देखना है, ना बाहर देखना है, ना छत पर देखना है, ना कहीं देखना है। चुपचाप भगवान का नाम लेकर सो जाना है। कुछ समय बाद ये आपको आवाज़ आना बंद हो जाएगी, और हो सकता है ये आवाज़ सिर्फ़ उस दिन आपको ही सुनाई दे, किसी और को ना सुनाई दे। तो ये भी नकारात्मक चीज़ें ही यहाँ पर होती हैं। हालाँकि ये आपको कुछ ऐसे नुकसान नहीं पहुँचाएँगे जब तक आप उन्हें देखने नहीं जाएँगे या उनके लिए अपने घर के दरवाज़े नहीं खोलेंगे, है ना? तो इस वजह से आप लोगों को जो है, आप जब कभी भी आप लोगों को शाम के समय भी आप लोगों को ये कभी-कभार ये चीज़ें देखने के लिए मिलती होंगी, पर ज़्यादातर रात्रि में ही आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो कभी भी अगर आपको किसी के भी पायल की आवाज़ मतलब छन-छन करती हुई नज़र आ जाए, आपको उठकर नहीं देखना है। आपको अगर सच में कोई जा रहा होगा, वो एक अलग बात है, बट अगर वैसे ही आपको आवाज़ आ रही है छन-छन की और सिर्फ़ आपको ही आ रही है, तो आपको उठकर नहीं देखना है, भगवान का नाम लेकर सो जाना है। इससे आपको कोई भी दुःख और परेशानी आगे चलकर नहीं होने वाली है, ठीक है? तो ये एक चीज़ हो गई। अब दोस्तों जो अगली चीज़ है, वो भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपने देखा होगा रात्रि में कभी-कभार हमको ऐसा लगता है कि कोई हमारा नाम लेकर हमको बुला रहा है। आपने देखा होगा और कई सारे लोगों के साथ ये चीज़ें हुई भी हुई होंगी, है ना? तो भई आपको ऐसा लगता होगा कभी-कभार कि रात्रि के समय कोई आपका नाम लेकर आपको बुला रहा है, और आप उठकर देखते भी हो, थोड़ा बिस्तर पर बैठकर देखते भी हो कि यार कोई क्या किसी ने हमारा नाम बुलाया? क्या कोई हमारे मेन गेट पर होगा? तो आप सीधा देखने चले जाते हो। पर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, है ना? देखो आज के समय में मोबाइल की सुविधाएँ हैं, तो किसी को भी अगर आपकी ज़रूरत होगी तो वो आपको फ़ोन लगा देगा। कोई आपको ऐसे नाम, हाँ, हालाँकि अगर किसी को सच में ज़रूरत होगी तो वो आपको बुलाएगा ही बुलाएगा। पर अगर आपको कभी भी ऐसा
ऐसा लगे कि आपको कोई बुला रहा है ना, और वो आवाज़ सिर्फ आपको आ रही है। आप अपने घर के किसी और सदस्य से बोलोगे तो वो कहेंगे नहीं हमें तो कोई आवाज़ नहीं आई, या हो सकता है वो सो गए हों। तो भाई आपको थोड़ा सोच समझ कर यहाँ पर भी ध्यान देना है कि अगर आपका नाम लेकर किसी दिन कोई आपको बुला रहा है तो भाई आपको ऐसे उठकर बिल्कुल भी नहीं चले जाना है। पहले इतना पक्का करना है कि सच में कोई आपके घर के मेन गेट पर है, या मतलब आपके घर में कोई आपका सदस्य है जो कि आपको बुला रहा है। इतना कंफर्म करने के बाद फिर आप भले उसकी मदद करने चले जाओ। पर अगर कोई नहीं है और आपको ऐसा लग रहा है कि आपका नाम लेकर कोई आपको अकेले ही मतलब आपका नाम लेकर ही बुला रहा है, तो आपको बिल्कुल भी उठकर नहीं देखना है, भगवान का नाम लेकर चुपचाप सो जाना है। ठीक है, इतना सही आपको काम करना है। अब दोस्तों हम आपको ये भी बता देते हैं कि ये जो सारी चीजें हैं ये आखिर किन किन लोगों के साथ में ज्यादातर आपको होती हुई देखने के लिए मिलेंगी। तो देखो, सबसे पहली चीज, जिन लोगों का घर चौराहों पर स्थित है, मतलब ऐसी जगह पर जहां पर 4 रास्ते जो है आकर मिले हुए हैं ना। इसके बाद में दूसरी चीज, जिन लोगों का घर तिराहे पर स्थित है, मतलब जहां से 3 रास्ते, मतलब जहां पर 3 रास्ते आकर मिले हुए हैं ना। तो इन दोनों जगहों पर जिन लोगों के भी घर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे, उनके साथ ऐसी कभी कभार समस्याएं आपको देखने के लिए मिलेंगी। और ऐसा जरूरी नहीं कि इन्हीं जगहों पर जिनके घर होंगे उन्हीं के साथ ऐसी समस्या देखने को मिलेगी। हो सकता है भाई आपका घर अगर इन जगहों पर नहीं भी है तो भी आप लोगों को ये परेशानियां देखने के लिए मिल सकती हैं। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों, अगर आपका घर शमशान घाट के पास में है तो भी आपको ऐसी मतलब समस्याएं देखने के लिए मिल सकती हैं। ये बातें हम आपको डराने के लिए नहीं बता रहे हैं और ना आपको डरने की इससे कोई बात है, बस ये सावधानियां आपको रखनी है ना। इसके अलावा जिनका मतलब घर रेलवे स्टेशन के पास में है तो वहां पर भी हो सकता है भाई किसी किसी को ऐसी परेशानियां जो है वो देखने के लिए मिले। ऐसी जो हमने आपको ये कारण बताए, जितनी चीजें बताई हैं, या आपके साथ में रात्रि के समय हो सके, है ना। तो रेलवे स्टेशन के पास जिनका घर है उनके साथ भी ऐसा हो सकता है। हाँ, एक कारण और भी हो सकता है गेट बजने का, या मतलब कुछ भी कारण हो सकता है कि जब ट्रेन निकलती है तो भाई ट्रेन की पटरियों से क्या होता है कि घर भी आपने देखा होगा रात्रि के समय हिलते हैं, क्योंकि रात्रि के समय सब बिल्कुल शांत हो जाता है। तो भाई वो एक कारण अलग होता है कि भाई ट्रेन की पटरियों से के ऊपर से ट्रेन निकल रही है तो मतलब घर का गेट हल्का सा हिल रहा है, तो वो एक बात अलग होगी, उसमें आपको ये सारी चीजें देखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये जो वीडियो है, ये जो बातें हैं, हमने आपको डराने के लिए बिल्कुल भी नहीं बताई हैं। बस आपके साथ ऐसा कभी कभी होता होगा, हर किसी के साथ होता होगा। आप एक बार कमेंट करके जरूर बताना अगर आपके साथ कभी भी इन चारों चीजों में से कोई भी एक चीज यहाँ पर हुई है, तो फिर मतलब और लोगों को भी यहाँ पर पता लग जाएगा और वो भी इन सभी चीजों पर सावधानियां यहाँ पर रखेंगे, है ना। भले आपके साथ अभी तक ऐसा कुछ ना हुआ हो, पर आपको सावधानियां जरूर रखनी है, क्योंकि ये नकारात्मक चीजें होती है ना। हमने आपको और कुछ अलग से तो नहीं बताया, नकारात्मक चीजें बोला है वैसा ना। और ये नकारात्मक चीजें जब घर में प्रवेश करती हैं तो भाई फिर दुख और परेशानी आती है, धन की परेशानी आती है, बहुत सारी चीजें आपके साथ होना यहाँ पर शुरू हो जाती है, पैसा खर्चा होना शुरू हो जाता है, कर्जा होना शुरू हो जाता है, और भी बहुत सारी चीजें। बस आपको इस बात का यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है इन चीजों से जुड़ा हुआ तो उसे हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी वेबसाइट भोलेनाथभक्ति.com पर भी आप लोगों को ये सारी जानकारी पढ़ने के लिए हम दे देंगे, आप आराम से वहां पर बैठकर पढ़ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय, नमस्तुभ्यम।